और चलिए अब देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरें देखेंगे फटाफट अंदाज में। रुक करेंगे 100 न्यूज का। जहरीली कफ सिरप को लेकर एक्शन। कटारिया फार्मा पर प्रशासन ने कार्रवाई की। कटारिया फार्मा का गोदाम और दुकान दोनों सील कर दिए गए। कटारिया फार्मा ने कोलड्रिप सिरप की सप्लाई की थी। छिंदवाड़ा में बच्चों की मौत पर बोले सोहन वाल्मीकि। कई दिन से कर रहे थे पोस्टमार्टम की मांग। मौत के बाद कल दफन किया था बच्ची का शव। आज शव निकालकर किया गया पोस्टमार्टम। छिंदवाड़ा में कफ सिरप से बच्चों की मौत का मामला। औषधि नियंत्रण और स्वास्थ्य विभाग की छापेमारी। अलग अलग मेडिकल फर्म पर कार्रवाई जारी। मंडला में ड्रग इंस्पेक्टर के निर्देश पर औचक निरीक्षण। मेडिकल स्टोर का किया गया औचक निरीक्षण। कफ सिरप से मौत के मामले में एक्शन जारी। डॉक्टर प्रवीण सोनी को किया गया सस्पेंड। रिपोर्ट के बाद भी प्रिस्क्राइब करता रहा था दवाई। प्रवीण सोनी को जबलपुर किया गया अटैच। मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग ने जारी किया आदेश। छिंदवाड़ा में कफ सिरप से बच्चों की मौत का मामला। पदम कॉम्प्लेक्स पहुंची ड्रग इंस्पेक्टर्स की टीम। आयुष फार्मा से 2 कार्टन कोल्ड-ड्रिंक किया गया जब्त। छिंदवाड़ा कफ सिरप से बच्चों की मौत का मामला। पुलिस ने आरोपी डॉक्टर प्रवीण सोनी को देर रात किया गिरफ्तार। प्रवीण सोनी ने बच्चों को प्रेस्क्राइब की थी दवाई। छिंदवाड़ा कफ सिरप मामले में स्टेशन कंपनी के खिलाफ परासी थाने में केस दर्ज। स्वास्थ्य विभाग की शिकायत पर पुलिस ने की कार्रवाई। छिंदवाड़ा में बीएमओ डॉक्टर अंकित सहलाम की शिकायत पर हुई गिरफ्तारी। बीएनएस की धारा 276 के तहत हुई गिरफ्तारी। छिंदवाड़ा में बच्चों की मौत पर एसपी का खुलासा। डॉक्टर और दवा कंपनी पर एफआईआर। पुलिस ने डॉक्टर को सुरक्षित जगह पर रखा। मामले की जांच के लिए एसआईटी का गठन। कफ सिरप मामले को लेकर केंद्र सरकार सख्त। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव ने बुलाई बैठक। सभी राज्यों के स्वास्थ्य सचिव होंगे शामिल। कफ सिरप मामले को लेकर गुजरात में अलर्ट। राज्य सरकार ने कफ सिरप की जांच के दिए आदेश। कफ सिरप से बच्चों की मौत के बाद मध्य प्रदेश, राजस्थान, तमिलनाडु और केरल में दवा पर बैन। जांच में दवा में पाया गया खतरनाक केमिकल। भरतपुर में सिरप से बच्चों की तबीयत बिगड़ने का मामला। डॉक्टर ताराचंद योगी का खुलासा। सिरप की 2 से 3 ml की ली थी डोज। सिरप पीने के बाद बिगड़ी थी तबीयत। सिरप से बच्चों की तबीयत बिगड़ने के मामले को लेकर यूडीएच मंत्री झावर सिंह खर्रा का बयान। कहा परिवारों ने बिना डॉक्टर की सलाह दवा पिलाई। जयपुर में सिरप बनाने वाली कंपनी का विरोध। केएसएस फार्मा के बाहर लोगों ने किया हंगामा। फैक्ट्री को ताला लगाने की कोशिश। बीजेपी नेता कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कफ सिरप मामले की जांच जारी। दोषियों के खिलाफ कार्रवाई करेगी सरकार। इंदौर में बीजेपी विधायक गोलू शुक्ला का बयान। बीजेपी विधायक गोलू शुक्ला ने मंच से दिया बयान। जिहादियों से सावधान रहें। सीएम विष्णु देसाई ने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया छत्तीसगढ़ में शिक्षा के अवसरों का विस्तार होगा। पूर्व डिप्टी सीएम टीएस सिंहदेव ने बिरनपुर हत्याकांड और कथित सांप्रदायिक हिंसा को लेकर बीजेपी पर हमला बोला। शहडोल में मऊ टोल प्लाजा पर मारपीट। टोल कर्मी को वाहन चालकों ने पीटा। टोल टैक्स को लेकर हुआ था विवाद। शिवपुरी में मानसिक रूप से विक्षिप्त युवक से मारपीट। मारपीट में युवक गंभीर रूप से घायल। युवक को अस्पताल में किया गया भर्ती। देवास में युवती की हत्या के आरोपी को फांसी की मांग। लोगों ने आरोपी का जलाया पुतला। वैशाली एवेन्यू में हुई थी युवती की हत्या। नीमच में विधायक दिलीप सिंह परिहार के बंगले के बाहर विद्यार्थियों ने किया हंगामा। सत्र के बीच में छात्रों को कन्या कैंट परिसर स्थित अस्थायी सीएम राइज स्कूल में किया गया शिफ्ट। कवर्धा में बोलेरो और ट्रक में जोरदार टक्कर। 5 लोगों की मौत, 4 लोग गंभीर रूप से घायल। मुरैना में श्रद्धालुओं से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली पलटी। हादसे में 2 नाबालिग की मौके पर मौत, 12 से ज्यादा लोग घायल।
खंडवा में तेज रफ्तार डंपर ने स्कूटी सवार को मारी टक्कर। डंपर के नीचे दबकर जल गए स्कूटी सवार। डंपर पलटने के बाद स्कूटी में लगी आग। रायसेन में नाली में मिला नवजात का भ्रूण। शासकीय कॉलेज के पास नाली में मिला भ्रूण। रायसेन में बारिश ने जिला अस्पताल प्रबंधन की अव्यवस्थाओं की पोल खोली। जिले में महज 1 घंटे की बारिश में जिला अस्पताल तालाब में बदल गया। निवाड़ी में पुलिस कस्टडी से फरार हुआ हत्या का आरोपी। चकरपुर पुलिस को चकमा देकर हुआ फरार। शिवपुरी जिले के अमोला थाना क्षेत्र में सिंधु नदी में एक कार गिरी। गनीमत रही मौके पर मौजूद ग्रामीणों ने कार सवार सभी को बचा लिया। जशपुर में नाले में डूबने से महिला की मौत। घर लौटने के दौरान हुआ हादसा। रायपुर में साइबर ठगों पर पुलिस का शिकंजा। पुलिस ने 4 आरोपियों को किया गिरफ्तार। गुजरात, उड़ीसा, रायपुर से आरोपी गिरफ्तार। खंडवा में 1 करोड़ 80 लाख की फर्जी लूट का पर्दाफाश। पुलिस ने 4 आरोपियों को किया गिरफ्तार। ग्वालियर में हत्या के मामले में फरार चल रहे 2 इनामी बदमाशों को पुलिस ने किया गिरफ्तार। धार में अवैध हथियार फैक्ट्री का पर्दाफाश। 2 आरोपी गिरफ्तार। अलग अलग जगह बन रहे थे हथियार। जशपुर में आबकारी विभाग ने अवैध महुआ शराब के खिलाफ की कार्रवाई। 18 लीटर अवैध महुआ शराब जब्त किया। सिवनी में कलेक्टर संस्कृति जैन की विदाई की भावुक तस्वीर। विदाई में कलेक्टर के कर्मचारियों और अधिकारियों ने कलेक्टर को पालकी में सवार किया। विदिशा में चोरों ने लगातार दूसरे दिन अहमदपुर रोड पर चोरी की घटना को अंजाम दिया। चोर इस बार वेल्डिंग की दुकान से एलपीजी सिलेंडर चुरा ले गए। सतना में कार ने स्कूटी को मारी टक्कर। हादसे में युवती की हालत गंभीर। लोगों ने युवती को अस्पताल में किया भर्ती। सतना में चोरी की वारदात आई सामने। पटवारी के सूने घर में दिन दहाड़े चोरी की वारदात। मंडला में वीरांगना रानी दुर्गावती की जयंती के मौके पर कार्यक्रम। चैरिटेबल ट्रस्ट स्वरलिपि के माध्यम से कैबिनेट मंत्री संपत्या उइके की मौजूदगी में जरूरी सामान बांटे गए। कोरिया में दिखा तेज रफ्तार का कहर। कार ने पार्किंग में खड़ी बाइक को मारी टक्कर। जगदलपुर में 2 गुटों में विवाद में चाकूबाजी। युवक की मौत। पुराने तहसील कार्यालय में हुआ था विवाद। खरगोन जिले के बड़वा से स्वास्थ्य सुविधा की लचर व्यवस्था उजागर। गरीब मजदूर महिला की सड़क पर डिलीवरी कराई गई। बैतूल में गरबा कार्यक्रम के दौरान बवाल। छेड़छाड़ के विवाद में हुई चाकूबाजी। गरबा कार्यक्रम में युवती से हुई थी छेड़छाड़। जजपुर में पुलिस ने किया लूट का खुलासा। आरोपियों को किया गिरफ्तार। आरएसएस के सरसंघ चालक डॉक्टर मोहन भागवत ने सतना में बाबा मेहर शाह गुरुद्वारा का उद्घाटन किया। इंदौर में आरएसएस का पथ संचलन कार्यक्रम का आयोजन। शहर के करीब 34 स्थानों पर निकाला गया पथ संचलन। बड़वानी में पुलिस को मिली कामयाबी। करोड़ों की डकैती करने वाले आरोपियों को पकड़ा। बेमेतरा में पाइप फैक्ट्री में लगी आग। फैक्ट्री में आग लगने से हुआ लाखों का नुकसान। महर में मां शारदा धाम में द्वितीय गौरव दिवस के मौके पर ऐतिहासिक कार्यक्रम का आयोजन। सूरजपुर में फंदे पर लटकी मिली नाबालिग। दशहरे की रात से लापता थी नाबालिग। शेडो से चोरी का मामला। बुढ़ार में चोर ने कियोस्क सेंटर ग्राहक सेवा केंद्र में चोरी की वारदात को दिया अंजाम। बैतूल में फैब्रिकेशन की दुकान में आग। लाखों का सामान जलकर खाक। अंबिकापुर में बढ़ रहा चोरों का आतंक। चोरों ने पार्षद समेत 14 घरों को बनाया निशाना। मनेन्द्रगढ़ के खोंगापानी इलाके में चोरों का आतंक। सेना के जवान चंदन राय के घर को बनाया निशाना।
मंडला में मनाई गई रानी दुर्गावती की जयंती। पहली बार सर्किट हाउस के पास रानी दुर्गावती की प्रतिमा स्थल पर मनाई गई जयंती। दमोह में आदि कर्मयोगी अभियान में शामिल हुए राज्यपाल। बड़ादेव मंदिर के विकास कार्यों का किया लोकार्पण। खरगोन में आरएसएस के 100 साल पूरे होने पर कार्यक्रम का आयोजन। 5000 से ज्यादा स्वयंसेवक हुए शामिल। कटनी में आर्मी जवान के साथ मारपीट करने वाला गिरफ्तार। पुलिस ने आरोपी से करवाई उठक बैठक। रायपुर में 86 किलो चांदी की लूट का मामला निकला झूठ। व्यापारी ने रची थी लूट की झूठी साजिश। दुर्ग में सरकारी नौकरी के नाम पर युवाओं से धोखा। 200 से ज्यादा युवक और युवतियों को बनाया गया बंधक। दुर्ग में कंपनी ने युवाओं से ट्रेनिंग के नाम पर वसूले लाखों रुपए। फोन छीना। घर वालों से बात करने पर की मनाही। ग्वालियर में फर्जी पुलिस अफसर गैंग का खुलासा। अफसर बन लोगों से ठगे 25 लाख। रायगढ़ में दोहरे हत्याकांड में खुलासा। 24 घंटे के अंदर पुलिस का खुलासा। बेटे में शव वाहन न मिलने से मानवता शर्मसार। शव को कंधे पर ले जाने को मजबूर हुए परिजन। दमोह से भी मानवता को शर्मसार करने वाली तस्वीर। पोस्टमार्टम के बाद नहीं मिला शव वाहन। खरगोन में सामुदायिक भवन के अंदर 2 पक्षों में मारपीट। एक दूसरे पर जमकर चलाए लाठी डंडे। जशपुर में दशहरा मेले में मारपीट का मामला। 2 भाइयों ने रावण को लगा दी आग। ग्वालियर में दिन दहाड़े फायरिंग से दहशत। बाइक सवार बदमाशों ने की फायरिंग। मध्य प्रदेश के कई जिलों में आज भी बारिश का अलर्ट। इंदौर जबलपुर समेत 5 संभाग में दिखेगा असर। गरियाबंद में भारी बारिश की वजह से उफान पर नदी नाले। जान जोखिम में डालकर नाला पार कर रहे लोग। जांजगीर चांपा में देवरी पिकनिक स्पॉट पर डूबे 3 लोग। मौके पर पहुंची एसडीआरएफ की टीम। बैतूल में अचानक चलती ट्रक में लगी भीषण आग। बीच सड़क पर जलता नजर आया ट्रक। अनूपपुर में धोखाधड़ी के 2 आरोपी गिरफ्तार। इन्वेस्टमेंट के नाम पर करते थे ठगी। मऊगंज में पैसे न लौटाने पर युवक को घुमाया। आरोपियों ने युवक को पीटा। गाली गलौज भी की। ग्वालियर में बदमाशों के हौसले बुलंद। अपनी जगह पर घर बनाने पर भी वसूली। गुना में डंपर सुधार रहे मैकेनिक की मौत। डंपर और ट्रक के बीच दबकर मैकेनिक की मौत। बड़वानी में बाइक में लगी आग। सिंधवा शहर के एबी रोड की घटना। ग्वालियर में पुलिस चौकी के सामने मारपीट। चौकी के सामने आपस में भिड़े ठेला संचालक। रायपुर में हत्या के मामले में पुलिस का खुलासा। सामुदायिक शौचालय के पीछे मिली थी लाश। बड़वानी में अवैध हथियार तस्करी करते 3 गिरफ्तार। पुलिस ने तस्करों को किया गिरफ्तार। छतरपुर में गांजा बेचने वाले पति पत्नी गिरफ्तार। 1 किलो से ज्यादा गांजा भी किया गया जब्त। कटनी में बीच सड़क पर बंद हुई डायल 112। धक्का मारकर गाड़ी को स्टार्ट करने की कोशिश। सूरजपुर में नदी पार करती नाव डूबी। नाव डूबने का वीडियो आया सामने। गुना में एमके स्टालिन के खिलाफ सवर्ण आर्मी का प्रदर्शन। हनुमान चौराहे पर पुतला किया दहन। महासमुंद में कार और स्कूटी में टक्कर। जनपद पंचायत उपाध्यक्ष के पति की मौत। बड़वानी में युवक की लाश मिलने पर सनसनी। 2 दिनों से लापता था युवक। रीवा में दुर्गा विसर्जन के दौरान हादसा। करंट की चपेट में आई ट्रैक्टर ट्रॉली। कवर्धा में करंट लगने से 2 भाई की मौत। धान की फसल में दवा छिड़काव के दौरान हुआ हादसा। ग्वालियर में अवैध शराब के खिलाफ कार्रवाई। आबकारी की टीम ने दबिश देकर लाहन और भट्टियां की जब्त।
बालाघाट के कुमनगांव में झाड़ियों में संदिग्ध अवस्था में मिला महिला का शव मिलने से पूरे इलाके में सनसनी। बलौदाबाजार में पुलिस की लापरवाही के चलते खुलेआम घूम रहे डकैती के आरोपी, गंभीर धारा में आरोपित के खिलाफ मामला दर्ज। नारायणपुर में महंगाई और बिजली बिल के विरोध में उतरा युवा कांग्रेस, कार्यकर्ताओं ने बिजली दफ्तर के बाहर किया प्रदर्शन। उज्जैन में 15 मिनट में 2 लोगों पर हमला, बदमाशों ने बेवजह लोगों से मारपीट कर हमला किया। जांजगीर चांपा जिले के बलौदा विकासखंड के लोग बदहाल सड़क से परेशान, गांव में सड़क में बड़े बड़े गड्ढे। उज्जैन में महाकाल के दरबार पर पहुंचे शिखर धवन, बाबा का लिया आशीर्वाद। बागेश्वर धाम में भजन गाने के बाद बदली खरगोन के अमित धुर्वे की किस्मत, अब टी सीरीज और संस्कार चैनल में गा रहे गाना।